नमस्ते दोस्तों, आपके अपने इस चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा जब मौसम चेंज होता है तो अक्सर जुकाम खांसी हो जाते हैं। तो आज का वीडियो उसी जुकाम खांसी के लिए जो छोटी छोटी होती है और जल्दी से हो जाती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा जुकाम है, खांसी है, बहुत पुरानी खांसी है, तो आप मेरा एक और वीडियो है वो देख सकते हैं। लेकिन ये जो वीडियो है वो छोटी मोटी खांसी के लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि ये खांसी कैसे जाएगी। आपको करना क्या है, ये पान का पत्ता लेना है जो कि आपको किसी पान वाले की दुकान में मिल जाएगा। और जो तुलसी है, तुलसी लेनी है आपको थोड़ी सी, और काली मिर्च। ये जो काली मिर्च है आप करीब 4 से 5 दाने लेके आप इसको पहले कूट लीजिए। इस तरह से आप इसको कूट लीजिए। कूटने के बाद आप इस पान के पत्ते पे वो 4-5 काली मिर्च का जो पाउडर है वो डाल दीजिए। इतना पाउडर इसके लिए इनफ है, केवल 5 दाने काली मिर्च के। इसके बाद ये जो तुलसी है आप ये डाल दीजिए थोड़ी सी, बस। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप इसमें लौंग भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको छोटी मोटी खांसी है तो उसके लिए ठीक है। पान का पत्ता, काली मिर्च और ये तुलसी, बस आपको इतना करना है। ये जो है पान और ये सारी चीज़ें, अगर आप जो पान वाला है उससे बोलोगे कि खांसी का पान बना के दे दे तो वो आपको खांसी का पान सेम इसी तरह से बना के दे देगा। यदि आपको टाइम नहीं है बाजार जाने के लिए पान वाले के पास, तो आप इस तरह से घर पे ये पान तैयार कर सकते हैं। बहुत इजी है, ये सारी चीज़ें आपको घर पे मिल जाएगी। इसके बाद आप इसको, काफ़ी लोग इसको उल्टा भी बनाते हैं, लेकिन आप ऐसे ही बना दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दोनों तरह से पान मुंह के अंदर जाके टुकड़े होने हैं। आप इस तरह से इसको बना के और आप इसको चबा लीजिए मुंह के अंदर। इसको चबाने के बाद आप देखोगे कि आप एक दिन में एक बार ही खाओगे या 2 बार ही खाओगे तो आप शाम तक पूरी खांसी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी, और छोटा मोटा जो जुकाम है वो भी साथ में ख़त्म हो जाएगा। और जो कफ बन रहा है आपके गले के अंदर वो भी ये सारे ख़त्म कर देगा, केवल ये छोटा सा नुस्खा आजमा के। तो बहुत बड़ा नहीं था इसके अंदर, आप बस इतना सा ही कर लीजिए, ये आपको बहुत जल्दी बेनिफिट दे देगा। दोस्तों, आशा है कि आप हमारे वीडियो से कुछ ना कुछ सीख पा रहे होंगे। अगर आपको कुछ सुझाव देने हैं तो हमें ज़रूर दें। साथ ही आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक बटन पर ज़रूर क्लिक करें, और अगर पसंद आए तो डिसलाइक बटन को भी ज़रूर क्लिक करें। कृपया अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें ताकि आपके लिए इस चैनल को और भी बेहतर बना सकें। धन्यवाद।